दोस्तों आप लोगों ने अक्सर नोटिस किया होगा कि रोहित भाई 3-4 दिनों से अपने यूट्यूब चैनल पे वीडियो नहीं डाल रहे हैं और उसकी वजह रोहित भाई का टोचन किंग पूरी तरह से बीच से टूट गया है। और आखिर टोचन किंग बीच से टूटा कैसे, ये बात अभी तक खुद रोहित भाई ने भी नहीं बताई है, लेकिन आज मैं आप लोगों को बताता हूँ कि आखिर टोचन किंग बीच से कैसे टूटा था। चलिए आज मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ जिसमें टोचन किंग टोचन करते टाइम बीच से टूट गया था। लेकिन वो वीडियो देखने से पहले अगर आज भी आप निशु भाई को मिस करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों ये रही वो वीडियो क्लिप।